हेलो माय यूट्यूब फैमिली, देख सकते हैं अभी डीसी ऑफिस में हम खड़े हैं और जस्ट मेरे पीछे हो रहा है गिरिडीह में बारिश। बारिश होना बहुत ज़रूरी था फ्रेंड, क्योंकि बहुत दिन से बहुत ज़्यादा गर्मी था और गरीब आदमी को जीना मुश्किल हो गया। क्योंकि जानते हैं गर्मी का अक्सर मौसम में लाइन नहीं रहता है रात में, और गर्मी के आदमी नींद नहीं होता है, और ऊपर से ये लाइन भी नहीं रहता है। तो देखिए बारिश से क्या फ़ायदा होगा कि गरीब आदमी लोग कम से कम कुछ ठंडा कर देगा मौसम। गर्मी उतना नहीं रहेगा, कम रहेगा, फिर भी आदमी लोग किसी से गुजारा कर लेगा। ऊपर वाले ने गरीब का सुन लिया फ्रेंड। और अभी देख रहे हैं बारिश हो रहा है। वीडियो कैसा लगा, लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू भाई।